शिव और पार्वती की दिव्य प्रेम कथा। भक्ति, प्रेम और तपस्या की अमर गाथा। बहुत प्राचीन काल की बात है, जब सृष्टि के पालन के लिए भगवान शिव योगियों के आराध्य ध्यान में लीन कैलाश पर्वत पर तपस्या में लीन रहते थे। उनकी अर्धांगिनी माता सती, जिन्होंने शिव को अपने हृदय से चाहा था, अपने पिता राजा दक्ष के यज्ञ में आत्माहुति दे चुकी थीं। सती के वियोग में शिव ने अपना सारा मोह त्याग दिया और समाधि में लीन हो गए। सारा ब्रह्मांड कांप उठा, क्योंकि शिव का वियोग केवल प्रेम का वियोग नहीं था, वह सृष्टि की ऊर्जा का रुक जाना था। इधर सती ने अगले जन्म में पार्वती के रूप में हिमालय राज और माता मैना के घर जन्म लिया। पार्वती बचपन से ही शिव को अपने पति के रूप में मानने लगी थी। उन्होंने मन ही मन ठान लिया, मैं शिव को ही पति रूप में स्वीकार करूंगी और उन्हें पाने के लिए जो भी तप करना पड़े करूंगी। जब पार्वती बड़ी हुईं, तो उन्होंने घोर तपस्या आरंभ कर दी। वर्षों तक उन्होंने अन्न त्यागा, केवल फल और फिर केवल जल, और अंत में सूखे पत्तों पर जीवन बिताया। हजारों वर्षों तक कठिन तपस्या के बाद उनका शरीर क्षीण हो गया, लेकिन उनका संकल्प अडिग रहा। देवताओं ने देखा कि पार्वती के प्रेम और तप में अद्भुत शक्ति है। उन्होंने कामदेव को भेजा कि शिव की समाधि भंग करे, जिससे विवाह संभव हो। परंतु जब कामदेव ने शिव की समाधि भंग करने का प्रयास किया, शिव ने क्रोध में अपनी तीसरी आंख खोली और कामदेव को भस्म कर दिया। अब माता पार्वती ने स्वयं शिव की सेवा करना शुरू किया, बिना कोई अपेक्षा रखे। उनके निर्मल प्रेम और निस्वार्थ भक्ति ने शिव का हृदय पिघला दिया। एक दिन शिव ने पार्वती से कहा, हे पार्वती, तुम्हारा प्रेम केवल बाहरी आकर्षण नहीं, आत्मा से आत्मा का मिलन है। तुम ही शक्ति हो, मैं ही शिव। जब तक शक्ति नहीं, तब तक शिव भी शव समान है। और फिर साक्षात शिव और शक्ति का विवाह हुआ, जिसमें सारे देवता, ऋषि मुनि, गंधर्व और यक्ष शामिल हुए। हिमालय की गुफाओं में मंत्र गूंजे, आकाश पुष्प वर्षा करने लगा। यह केवल विवाह नहीं था, यह था पुरुष और प्रकृति, शिव और शक्ति के मिलन का उत्सव। इस कथा से हमें क्या सीख मिलती है? सच्चा प्रेम कभी हारता नहीं, वह तप से और मजबूत होता है। भक्ति और समर्पण से कोई भी भगवान को प्रसन्न कर सकता है। जब प्रेम में स्वार्थ नहीं होता, तब वह दिव्य बन जाता है। यदि यह कथा आपको प्रेरणा दे, तो कृपया लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना न भूलें। जय भोलेनाथ, जय माता पार्वती।